आर डूइंग गुड। सो आज हम लोग वीकेंड है फिर से और हम लोग जा रहे हैं कुर्ग। ये प्लान बहुत सडन प्लान था, बहुत ज़्यादा सडन प्लान था। इन द मॉर्निंग एट 10 AM ही टोल्ड मी कि चलो चल रहे हैं हम लोग, घर पे बैठ के बोर नहीं होना है वीकेंड में, चल रहे हैं, बस जा रहे हैं। तो 10 बजे इसने होटल बुक किया, बिकॉज कल रात को हम देख रहे थे होटल्स कुछ मिल नहीं रहा था, और जो मिलता है उसका रेट तो मतलब आसमान छूता है, नेक्स्ट लेवल रेट हुआ रहता है। वीकेंड पे पता नहीं लगता है कि पूरे बैंगलोर के लोग जाके कुर्ग में बस जाते हैं कि क्या, मतलब जो होटल वीकडेज पे 2000-3000 का मिलेगा उसका रेट 10-10 हज़ार हुआ रहता है। पागल हो जाते हैं हम लोग रेट देख के, तो जाने का कैंसिल कर देते हैं। सो आज पर एक थोड़ा ऐसे ही सस्ता वस्ता होटल मिला है, तो हम लोग जा रहे हैं अपना लॉन्ग ड्राइव पे। ठीक है, आपको लेके चलते हैं, किस रूट से जाते हैं, कैसे जाते हैं, कैसे नहीं जाते हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस। Guys, we are stuck in traffic for so long that it's so frustrating. Can't say, बस फंसे ही हुए हैं ट्रैफिक में। हेबल से मैसूर एक्सप्रेसवे के रास्ते पे जाने के लिए 2 घंटे से ऊपर हो गया ना, स्टिल हियर, सो फ्रस्ट्रेटिंग। गाइस, हमारा इनिशियल प्लान तो था मैसूर एक्सप्रेसवे से जाने का, बट हुआ यूँ कि हमसे वो टर्न मिस हो गया। टर्न मिस होने के कारण वी केम अहेड, सो रीराउटिंग हो गया थोड़ा सा, एंड वी आर गोइंग नारा संतरा की तरफ से। अब आपको इस रास्ते का भी दिखाते हैं, खुद जाने के लिए इस रास्ते को कहाँ कितने टोल लगते हैं और कैसे जाना होता है। नीला मंगला टोल भी NHAI के अंदर नहीं आता है, और कोई टोल साउथ इंडिया में मोस्ट ऑफ देम NHAI के अंदर नहीं आता है, अनटिल अनलेस यू आर कमिंग इंटर स्टेट से जो हाईवेज पार होती हैं वो सारे प्राइवेट लिमिटेड है, कुछ ना कुछ को दिया हुआ है स्टेट गवर्नमेंट ने। तो बेसिकली जो 3000 वाला जब पास है वो तो कभी काम ही नहीं आएगा। वो सिर्फ तभी काम आएगा जब आप नॉर्थ इंडिया साइड जा रहे हो इधर उधर 1-2 स्टेट में, तो फिर कोई मतलब ही नहीं बनता ना, मतलब ही नहीं। 3000 वाला टोल आके अच्छा तो हो गया है, बट फिर वही है, बैंगलोर में स्पेशली बैंगलोरियंस के लिए जो यहाँ रहते हैं उनके ट्रैवल करने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, बिकॉज सारे टोल जितने हैं वो सब प्राइवेट लिमिटेड के अंदर आते हैं और यहाँ पे आपको पैसे देने ही पड़ेंगे। बट येस, इफ़ यू आर गोइंग ऑन अ वेरी लॉन्ग ट्रिप फ्रॉम वन स्टेट टू अदर स्टेट, देन इट्स अ गुड डील फॉर यू, ऑब्वियसली इट्स वेरी गुड। 200 ट्रिप्स बचेंगे, दैट्स नाइस। Guys, so let me tell you all about the 3000 rupees annual pass that is going to launch on 15th August 2025 this year, and इसमें क्या क्या benefits है। So this annual pass is for 1 year। जब से आप उसको एक्टिवेट करोगे उस दिन से लेके उसके नेक्स्ट 1 year तक वैलिड रहेगा। ईदर यू यूज़ इट इन दैट पर्टिकुलर 1 year, या फिर 200 ट्रिप्स जो भी आप पहले करते हो उससे आपका एनुअल पास एंड हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, इफ़ यू आर पासिंग थ्रू वन टोल विच इज़ NHAI बेस्ड टोल, अगर वहाँ से आप पास करते हो तो आपका एक ट्रिप हो गया, फिर अगर आप दूसरे टोल से पास करते हो तो आपका 2 ट्रिप हो गया, तो उसी हिसाब से आपका टोटल 200 ट्रिप्स है उसमें। बट अगर इट्स अ प्राइवेट लिमिटेड टोल तो उससे आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। यू हैव टू रिचार्ज योर फास्टैग, जो आपका नॉर्मल फास्टैग होता है, और आपको पैसे कटवाने ही पड़ेंगे। तो हम जब से इस हसन रोड पे आए हैं तब से हमें एक टोल मिला है विच इज़ नीला मंगला, एंड उस पे अपना प्राइवेट लिमिटेड टोल है, और उस पे हमारा नहीं NHAI वाला 3000 वाला पास नहीं काम करेगा। सिमिलरली नाइस रोड इज़ ऑल्सो अ प्राइवेट टोल, और उस पे भी नहीं काम करेगा। इतना
हाईवे में इस बंदे से ये 100 किलोमीटर की नीचे स्पीड में चला ही नहीं जा रहा है और माइलेज इस गाड़ी का हो गया है खराब। कितना हो गया अभी माइलेज? करंट माइलेज क्या है नेक्सॉन का? 15 किलोमीटर। ओ माय गॉड, पर आवर के हिसाब से माइलेज बना के रखा है भाई साहब। पहले पता है इस गाड़ी का माइलेज 20 से 15 पे लटक गया। पहले इज्जत से चला देते ना, अब खींच देते हैं 100, 120, 130। पहले इज्जत था गाड़ी का, अब गाड़ी थोड़ी पुराना हो गया तो खींचा जाता है। टोल भी प्राइवेट लिमिटेड के अंदर आता है और यहाँ पे भी आपका 3000 वाला पास काम नहीं करेगा। ये बर्गर किंग आने वाला है, खाना है। फाइनली ये थर्ड टोल है हमारा, ये NH75 से आते हुए ये पहला टोल है जो कि किरिशावी टोल है शायद। ये NHI के अंदर आता है, इसमें काम करेगा 3000 वाला एनुअल पास। यस, फाइनली फर्स्ट टोल। हुआ यूं कि हसन वाला जो हाईवे आ रहा था, दैट इज NH75, वहाँ से गूगल मैप ने हमें फिर से एक नया रूट दिखाया और जो कि बैंगलोर स्टेट हाईवे है, विच इज़ स्टेट हाईवे नंबर 8। तो अब शायद यही रोड कुर्ग तक जाएगा, विच इज़ 123 किलोमीटर्स। मार्टिकेरी इज़ 123 किलोमीटर्स फ्रॉम दिस स्पॉट। ओके, तो अगर गूगल मैप से जा रहे हो तो अच्छे से मैप देख लेना एक बारी पहले। वाओ, बहुत पैची रोड है ये, बहुत घटिया रोड है क्योंकि SH है, तो वी कांट एक्सपेक्ट मच आउट ऑफ दीज रोड्स। बट ठीक है, अच्छा है, सीनिक है, व्यू है, अच्छा है, ग्रीनरी के बीच से जा रहे हैं। बट ट्राई टू गो वाया Mysore Expressway only, that is one of the nearest as well as shortest route, प्लस कन्वीनियंट है, आप अलोन नहीं होगे, अच्छा रहेगा। बट हाँ, अगर आपको व्यू एंजॉय करना है, आपको अगर ग्रीनरी एंजॉय करना है, तो यू कैन कम बाय दिस रूट विच इज़ फ्रॉम NH75, then post NH75 you can take a turn from Mangalore highway and come to SH8. Raining too heavily in Kurg. We are still on our way to the Fateh, but it's raining too heavily. We have almost reached Kurg. सबसे बेस्ट ऑटो है कंटिन्यूअस।
staying in Tribbo for today, and bus 30 more minutes and we'll reach to our hotel. The birds are going home. हाँ वाह वाह Our वो कार के पीछे। hotel for today. हाँ पार्क This is our dinner for today, the biryani. Good morning guys, this is the view I woke up to. Hi again, good morning. So we have checked out our hotel and it's 10 and going to the Big Cup for a cup of coffee, which is a mandatory ritual whenever we come to Kurg. पिकअप जाना ही जाना है, विदाउट वहाँ अटेंडेंस बनाए हुए कुर्ग आना सफल नहीं होता है। तो हम लोग जा रहे हैं पिकअप, ठीक है। उसके बाद हम लोग वहाँ से बैंगलोर की तरफ निकलेंगे एंड विल टेक यू थ्रू मैसूर एक्सप्रेसवे दिस टाइम। ओके, वाओ, इट इज लाइक आवर देसी स्विट्जरलैंड। देसी स्विट्जरलैंड जैसा लग रहा है, थोड़ा सा डर लग रहा था अभी जंगल के बीच में जंगल वाली फीलिंग आ रही है, वो वाली फीलिंग आ रही है। कभी धूप है कभी छाव है, यहाँ चांदनी रात है। सरकार को बोलो रोड रिपेयर करवाए। रोड इज वेरी in a very bad condition this side, कुर्ग के नीचे नोकालू की तरफ जाते हुए very bad condition। ऊपर अच्छा है, कुर्ग के उधर अच्छा है, but this road, Kurg is also called the Scotland of India, and it has other name which is Kokadu। Kurg में क्या क्या famous है? Kurg is all known for its lush green forest, obviously you can see that in the video right now, and it is famous for its coffee and Kodawa culture। So Kodawa culture जो है ना, वो उसमें warriors आते हैं, वो it's a community of warriors, it's a very unique and distinct culture। It is also known for the Kaveri river, which is said to be originated from this place, that is Talakaveri, I think so, yeah, that's the name। We are not exploring much over here because we have already done that in past few years when you used to travel to this place। So what you can come and explore is Abbey Falls, then आपके लिए यहाँ पे है एलिफेंट वाला है वो, फिर यहाँ पे अपने पास एक मोनेस्ट्री है जो कि बहुत प्रिटी मोनेस्ट्री है, यू कैन कम एंड एक्सप्लोर दैट मोनेस्ट्री। एक ग्लास ब्रिज भी अभी तो वो सब आप एक्सप्लोर कर सकते हो आगे। वी कैन ऑल्सो डू राफ्टिंग इन कुर्ग बिकॉज आई डिड वंस, सो यू कैन ऑल्सो डू दैट। अदरवाइज इट्स, इफ यू want your eyes to get pleased, you can definitely come to Kurg। It's the nearest location, but हाँ पहले से बुकिंग करके आना because बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। We can pay इस पर्टिकुलर प्लेस। सुंदर है, ग्रीन ग्रीन अच्छा लगता है आँखों को देख के, calms you down and it helps these people to drive in a good place। The driving experience is great। देख रहे हो बादल है उधर, बादल ही बादल है, पहाड़ ढके हुए बादल से। It's raining over here। कल रात भर बारिश हुई है, अभी ड्रिजल हो रहा है बट ठीक है। अरे चूतिया सब कहाँ से आया ये अचानक से बीच से? Look at the clouds all here, नीचे कितना सुंदर लग रहा है।
Kurg city. So we are here at the Big Cup Cafe. और ऐसे ये देखो बड़ा वाला कप इसका. Here we are at the Big Cup Cafe. हमारी नेक्सी सेक्सी इधर है. The menu for Big Cup Cafe. Proper. Our coffee is here. It's raining heavily and barish. But let's mix our mocha. The Big Cup. This is how it is from inside. We were sitting out. What a beautiful nazara. Oh, Dil Chiliya. So we are here at Kurg shop, spices and chocolates and wine, and we are thinking of buying something. ये वाला खरीदने का कोशिश कर रहे हैं. सोच रहे हैं भैया डिस्काउंट नहीं दे रहे हैं. देखो आप यहाँ से स्पाइसेस एंड चॉकलेट्स ले सकते हो. All those spice. So we are buying this filter honey. They are claiming it to be non-sugar. There is 0 sugar in it. You can also come and buy this. How pretty can it look? Oh, so beautiful. So today we have decided that we will be going via service lane, not taking Mysore Expressway, because service lane तो अच्छा है, बहुत अच्छा है, लोग यूज़ करते हैं. तो हम लोग आज इसे एक्सप्लोर कर रहे हैं, आपको भी एक्सप्लोर कराएंगे. Entering to Mysore Expressway from Mysore when it starts. It is around approx 115 to 120 kilometers till Bangalore. Okay, and the issue with these guys are like these guys are charging 500 rupees toll for just 120 kilometers. So you can see most of the vehicles they are going via the service lane only. सारे बैंगलोर मतलब बहुत सारे इधर से जा रहे हैं, स्पेशली कैब्स. Anyway, if it's raining, you can't drive so fast. It's better to use service lane. The condition is also way too good. एक्सप्रेसवे से डाइवर्ज करके हमें गूगल मैप लेके आया है मांड्या वाया मांड्या सिटी, फिर वहाँ से गुंटलू में मिलाएगा. अभी रुके थे थोड़ी देर के लिए, हम लोग बढ़िया बर्गर खाया अच्छे से KFC का. अब मांड्या सिटी से होते हुए जा रहे हैं. थोड़ा कंजेशन है, बट क्या हमारा एक्सप्रेसवे लेना वर्थ इट था या नहीं था, ये आपको बताते हैं बैंगलोर पहुंच के. Don't know for what reason God has made us enter into this expressway, because जब से एंटर किए हैं तब से तो ट्रैफिक में फंसे हुए हैं. कोलिजन हुआ है कुछ आगे, उसके वजह से पूरा रेड हो रखा. अब फाइनली जगह निकलने वाला है. इट्स ऑलरेडी बीन 20 मिनट्स. इस ट्रैफिक इस कंजेशन में बहुत स्लो मूविंग जाते हुए. इतना बड़ा तो गाइस
गाइस थोड़ी देर के लिए हम लोगों ने बस उस पे गए थे एक्सप्रेसवे पे, इतना स्वाद चखने के लिए ट्रैफिक में फंसने के लिए हम लोग गए थे बस। और हम लोग फिर से वापस से सर्विस लेन में आ गए हैं बिकॉज बहुत ज़्यादा गंदा एक्सीडेंट हुआ था, उसकी वजह से बहुत ट्रैफिक था। स्टिल इवन नाउ वी कैन सी दैट ये एक्सप्रेसवे पे ज़्यादा ट्रैफिक है मतलब ट्रैफिक नहीं है बट हाँ रनिंग कार्स बहुत ज़्यादा है, सर्विस लेन खाली ज़्यादा है। तो इट्स गुड टू स्टे ऑन सर्विस लेन, हम लोग स्ट्रेट जा सकते हैं अच्छे स्पीड। हम लोग अभी नाइस रोड पे हैं और कुछ देर में अपने घर पहुंच जाएंगे वापस से सिटी के केओस में। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल नाउ एंड होप यू had a good time. Thank you and please subscribe and show some support. Thank you. Bye. See you next time.